السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيته وخلق الخلائق بإرادته واستوى على العرش كما يليق بجلاله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور وقال تعالى ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا ولعلهم يرجعون وقال تعالى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا قول نار أبدا أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم میرے محترم بھائیو بہنوں عزیزو یہ دنیا اللہ کی بادشاہی ہے یہاں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے ما شاء اللہ کون جو تیرا رب چاہتا ہے کر دیتا ہے وما لم يشاء لم يكن جو نہیں چاہتا تو نہیں ہوتا يفعل الله ما يشاء اللہ کا اعلان میں جو چاہوں کروں يهدي من يشاء ويضل من يشاء ہدایت چاہوں دے دوں نہ چاہوں نہ دوں وتعز من تشاء جس کو چاہوں عزت دے دوں تذل من تشاء جس کو چاہوں ذلیل کر دوں تؤتي الملك من تشاء جس کو چاہوں بادشاہ بنا دوں وتنزع الملك ممن تشاء جس سے چاہوں بادشاہی واپس لے لوں يبسط الرزق لمن يشاء جس کا چاہوں رزق کھول دوں ويقدر جس کا چاہوں تنگ کر دوں يدخل من يشاء في رحمتي جس سے چاہوں اپنی رحمت میں شامل کر دوں اپنی رحمت میں داخل کر دوں یختص برحمته من یشاء جس سے چاہوں اپنی رحمت کے ساتھ نواز دوں یعید بنصره من یشاء جس کی چاہوں میں مدد کروں جس کی چاہوں نہ کروں یہ اللہ جو چاہتا ہے میں قرآن کی آیات سے بتا رہا ہوں تو کیسے وہ بتا رہا ہے اپنی چاہت کے کیسے خوبصورت انداز میں وہ مختلف طریقوں سے ہمیں سمجھا رہا ہے یہب لمن یشاء اناثا جسے چاہوں بیٹیاں دے دوں یہب لمن یشاء الذکور جسے چاہوں بیٹے دے دوں او یزوجہم ذکرانا اناثا جسے چاہوں دونوں ہی دے دوں ویجعل من یشاء عقیما جسے چاہوں کچھ بھی نہ دوں اس جہان میں اوپر والے جہان میں صرف اللہ کی بادشاہی ہے لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ آسمان تیرے اللہ کے وَمَا فِي الْأَرْضِ زمین تیرے اللہ کی وَمَا بَيْنَهُمَا خَلَا تیرے اللہ کا وَمَا تَحْتَ الثَّرَا تہِ خاک میں جو کچھ ہے وہ تیرے اللہ کا اَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ جدھر منہ اٹھا کے دیکھو گے سامنے تمہیں اللہ کے جلوے نظر آئیں گے مشرق میں دیکھو تو اللہ کے جلوے مغرب میں دیکھو تو اللہ کے جلوے شمال میں دیکھو تو اللہ کے جلوے جنوب میں دیکھو تو اللہ کے جلوے آسمانوں میں غور کرو بلندیوں میں وسعتوں میں تا
तो अल्लाह ही अल्लाह की निशानियाँ, धरती पे गौर करो तो अल्लाह ही अल्लाह की निशानियाँ। सनुरीहिम आयातिना, दिखाऊंगा तुम्हें अपनी निशानियाँ। फिल आफाक, कायनात में। फी अनफुसिहिम, तेरे अंदर, अपने मन में डूब कर पा जा सुराग जिंदगी, तेरे अंदर दिखाऊंगा। हत्ता यतबैन लहुम अन्नहुल हक, जब तू एक काम कर ले, एक आंख खरीद के ला, लेकिन ये मोल बिकाऊ चीज नहीं है, बाजार की जिंस नहीं है, एक आंख लेके आ जो हराम ना देखती हो, जिस आंख में हराम ना उतरा हुआ हो, जो नंगे नाच ना देखती हो, जो उरियां फहाशी के मनाजिर ना देखती हो, कोई हया वाली आंख लेके आ, तो पत्ते पत्ते में तुम्हें अल्लाह दिखाई देगा, जर्रे जर्रे में तुम्हें अल्लाह दिखाई देगा। बारिश के कतरे बोलेंगे कि अल्लाह है, धरती का फर्श बोलेगा कि अल्लाह है, बुलंद आसमान बोलेगा कि अल्लाह है, चढ़ता सूरज बोलेगा कि अल्लाह है, डूबता सूरज बोलेगा कि अल्लाह है, लू गर्म हवाओं के थपेड़े बोलेंगे कि अल्लाह है, सर्द यख बस्ता हवाएं बोलेंगी कि अल्लाह है, चश्मों का उबलता हुआ पानी और झरनों से गिरता हुआ पानी और आबशारों की गुनगुनाहट ये बताएंगी कि अल्लाह है, और परिंदों का उड़ना और उनका पर खोलना और सुकेड़ना ये बताएगा कि अल्लाह है। एक एक दूध के कतरे में तुम्हें अल्लाह के जलवे नजर आएंगे, सदफ के मोती में तुम्हें अल्लाह के जलवे नजर आएंगे, मोर के नाच में तुम्हें अल्लाह के जलवे नजर आएंगे, सांप की फुंकार में तुम्हें अल्लाह के जलवे नजर आएंगे, शेर की धाड़ में तुम्हें अल्लाह के जलवे नजर आएंगे, बल खाती नदियों में तुम्हें अल्लाह के जलवे नजर आएंगे, फलों का लटकता हुआ खूबसूरत मंजर उसमें तुम्हें अल्लाह ही अल्लाह के जलवे नजर आएंगे, तुम्हारे सांस के आने और जाने में तुम्हें अल्लाह के जलवे नजर आएंगे। गंदे पानी से बना हुआ इंसान कभी मर्द के रूप में कभी औरत के रूप में, ये सब कुछ तुम्हें बताएगा कि कोई है, वो कौन है, वो अल्लाह है। वो कैसा है? ला इलाहा इल्लाहु, कोई उस जैसा नहीं, वो वहदहु ला शरीक है, उसका कोई माबूद नहीं है। वो कैसा है? वो कैसा है? ला तअखुज़ुहु सिना, ऊंघता नहीं, वला नौम, सोता नहीं। वो कैसा है? लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, जमीन आसमान का बादशाह है। वो कैसा है? यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा खल्फहुम, आगे पीछे दाएं बाएं ऊपर नीचे हर चीज खुली किताब की तरह। कैसे? सवाहुम मिनकुम मन असर القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وصارب بالنهار, तुम रात के अंधेरे में चलो तो अल्लाह के सामने, तुम दिन के उजाले में चलो तो अल्लाह के सामने, तुम जमीन की सुरंगों में चलो तो अल्लाह के सामने, तुम फिजाओं खलाओं में उड़कर चलो तो अल्लाह के सामने, तुम पानियों के अंदर उतर के तैरो तो अल्लाह के सामने, तुम रात के अंधेरों में छुपो तो अल्लाह के सामने, तुम जोर से बोलो तो अल्लाह के तक आवाज पहुंचे, तुम आहिस्ता बोलो तो अल्लाह तक आवाज पहुंचे। वह असिर्रु कौलकुम अव जहरु बिह, फिर एक और बात, एक और बात, तुम दिल की धड़कनों से बोलो तो भी अल्लाह सुनता है। फइन्नहु यअलमु सर्र व अख्फा, तंजील मिम्मन खलक الارض والسماوات العلى, कौन है? अर्रहमान, कहां है? अलल अर्श इस्तवा, कैसा है? लहू मा फिस समावात व मा फिल अर्द व मा बैनहुमा व मा तहत अथरा, इल्म कैसा है? व इन तजहर बिल कौल फइन्नहु यअलमु सर्र व अख्फा, नाम क्या है? अल्लाह, कोई उस जैसा है? ला इलाहा इल्लाहु, कोई सिफात में उस जैसा है? लहुल अस्माउल हुस्ना, अर्रहमान, अर्रहीम, अल-मलिक, अल-कुद्दूस, अस-सलाम, अल-मुमिन, अल-मुहीमिन, अल-अज़ीज़, अल-जब्बार, अल-मुतकब्बिर, अल-खालिक, अल-बारी, अल-मुसव्विर, अल-गफ्फार, अल-कहार, अल-वहाब, अर-रज़्ज़ाक, अल-फत्ताह, अल-अलीम, अल-क़ाबिद, अल-बासित, الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم
العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليش الكبير الحصيب المقيت الجليل الكريم الرقيب المجيب الواصي الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الحميد المحصي الحميد المبدي المعيد المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الحنان المنان جل جلاله ذلكم الله ربكم الحق يه تيرا ميرا رب. زمین اللہ کی، آسمان اللہ کے، کائنات اللہ کی، پانی اللہ کے، ہوائیں اللہ کی، الم نجعل الارض مہادا، کوئی مجھے زمین بچھا کے تو دکھا دے، کوئی ہے تیرے رب کے سوا فرش بچھانے والا، والجبال اوتادا، کوئی مجھے پہاڑ گاڑ کے تو دکھا دے، کوئی ہے تیرے اللہ کے سوا پہاڑ گاڑنے والا، وخلقناکم ازواجا، کوئی نطفے سے انسان تو بنا کے دکھا دے، کوئی مرد عورت کے روپ تو بنا کے دکھا دے، تیرا اللہ ہی ہے جو پانی پہ کبھی عورت بناتا ہے، کبھی مرد بناتا ہے، کبھی بچہ بناتا ہے، کبھی بچی بناتا ہے، وجعلنا نومکم سباتا، کون ہے تیرے اللہ کے سوا جو نیند لائے، وجعلنا اللیل لباسا، کون ہے تیرے اللہ کے سوا جو رات کو لائے، وجعلنا النہار معاشا، کون ہے تیرے اللہ کے سوا جو دن کو لائے اور کھلا کر دے، اور جاؤ کرو میڈیکل کالج میں پڑھو یا بازار میں دھندا کرو، کون ہے تیرے رب کے سوا، بنینا فوقکم سبعا شدادا، آسمان بنانے والا کون ہے، وجعلنا فیہا سراجا وہاجا، اس میں سورج کو دہکانے والا کون ہے، اس اللہ ہے، وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا، بادلوں سے پانی برسانے والا کون ہے، وہ اللہ ہے، وہ اللہ ہے، وہ اللہ ہے، فاخرجنا حبا ونباتا وجنات الفافا، پھر اس سے پھل پھول غلے نکالنے والا کون ہے، وہ اللہ ہے، انا سببنا الماء صبا، تیرے رب نے بارش کو برسایا، ثم شققنا الارض شقا، تیرے رب نے زمین کو پھاڑا، فانبتنا فیہا حبا وعنبا، تیرے رب نے اس میں پھل پھول اور غلوں کو نکالا، تیرے رب نے رفع السماوات بغیر عمد ترونها، بغیر ستونوں کے آسمانوں کو بلند فرمایا، بغیر کسی مٹی سے مٹی کو بنایا، بغیر لوہے کے لوہے کو بنایا، بغیر پانی کے پانی کو بنایا، بغیر سونے کے سونے کو بنایا، ہر چیز کا پہلا خود بنایا، بلا وہو الخلاق العلیم، یہ سب کچھ کے بعد میں یہ کہنا چاہتا ہوں، یہاں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے، یہاں وہ نہیں ہوتا جو میں چاہتا ہوں، جو سلمان چاہتا ہے، جو جاوید چاہتا ہے، جو حکمران چاہتے ہیں، جو فرعون چاہتے ہیں، جو قارون میں اللہ نے فرعونوں کو مروڑ دیا، شدادوں کو تہ خاک پہنچا دیا، بڑے بڑوں کو اللہ تعالیٰ نے زمین میں دھسا دیا، اپنی غیبی قدرت کے اللہ نے عبرت کے نمونے قائم فرما دیے، الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد، یہ کیا ہیں آج کے حکمران، یہ تو چوہے سے زیادہ حقیر ہیں اور ذلت کی پستیوں میں گڑے ہوئے ہیں، ان کے پاس جھنڈے کی گاڑی کے سوا کچھ نہیں ہے، باقی صرف ذلت ہی ذلت ہے، پیچھے لوٹو، یہ فرعون ہے جو بچے زوا کر رہا ہے اور کوئی دم نہیں مار سکتا، یہ فرعون ہے جو گود سے ماؤں کے بچے چھینتا ہے اور ماؤں کے سامنے زوا کر دیتا ہے، اور کوئی احتجاج نہیں، اور کوئی تحریک نہیں، کوئی اپوزیشن نہیں، کوئی اپوزیشن پارٹی نہیں ہے، یہ نمرود ہے جو لوگوں کو اپنے سامنے سجدوں میں ڈال رہا ہے، یہ شداد ہے جو ملک یمن میں جنت بنا رہا ہے، یہ قیصر و کسرا ہیں، انہوں نے کھوپڑیوں کے مینار کھڑے کر دیے، لیکن کیا ہوا، اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر صفاتی بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، کدھر گئے چنگیز خان، کدھر گئے، کدھر گئے، کدھر گئے سکندر اور دارا، کہاں چلے گئے تیمور اور غزنوی، جاؤ جاؤ
आज उनकी कब्रों के निशान मिट चुके हैं, यहाँ एक अल्लाह है जिसे बका है, बाकी सबको फना है। अल्लाह ताला ने कुरान में कहा, देखते नहीं हो كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد پیچھے لوٹو آج کے حکمران چوہے سے زیادہ حقیر ہیں پیچھے لوٹو یہ قوم عاد ہے یہ فرعون ہے یہ ثمود ہے جو دھرتی پہ خدائی کے دعوے دار تھے تیرے رب نے پکڑا اور تہ خاک پہنچا دیا میرے عزیزو یہاں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے جب وہ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو ہر شے خیر میں استعمال ہوتی ہے ذلت سے عزت نکلتی ہے موت سے زندگی نکلتی ہے فقر سے غنا نکلتا ہے کمزوری سے قوت نکلتی ہے اور جب وہ پکڑنے کا ارادہ کرتا ہے تو عزتیں ذلت میں بدلتی ہیں امن جنگ میں بدلتا ہے غنا فقر میں بدلتا ہے ہائے ہائے زمین کی برکتیں روٹ جاتی ہیں آسمان کے تیور بدل جاتے ہیں زمین کی گردش خلاف ہو جاتی ہے نظام کائنات دشمن بن جاتا ہے کیونکہ کائنات کا رب دشمن بن چکا ہے جب اس سے دوستی ہوتی ہے تو اس کے نظام حق میں ہوتے ہیں جب اس سے عداوت اور دشمنی ہوتی ہے تو نظام خلاف ہو جاتے ہیں میں کچھ اور کہنا چاہتا تھا لیکن سلمان کی باتوں نے مجھے رلا بھی دیا اور میرا سارا مضمون بدل دیا کہ یہ کیوں ہو رہا ہے جہاز کیوں پھٹ گیا برفانی تودہ کیوں آ کے گر گیا معصوم بچے بموں کا نشانہ کیوں بن گئے گاڑیاں کیوں ٹکرا رہی ہیں حادثات کیوں ہو رہے ہیں نکم میں نا اہل حکمران کیوں بیٹھے ہوئے ہیں بددیانت اور خائن افسر شاہی کیوں بیٹھی ہوئی ہے اللہ روٹ گیا ہے اللہ روٹ گیا ہے بم دھماکہ تو کسی سازش سے ہے جہاز کیوں پھٹ گیا تودہ کیوں گیا برف کے تودے میں 127 ہمارے جان ہتھیلی پہ رکھے دنیا کی تاریخ میں ایسا جہاد نہیں ہوا جو وہاں ہو رہا اور ایک دم لقمہ اجل بن گئے تو برفانی تودہ بھی کسی سازش سے گرا دو سال پہلے جہاز پھٹا وہ بھی کسی سازش سے ہوا بارشیں بے موسم ہو گئیں کوئی سازش ہے اموات کے حادثات کی کثرت ہے کوئی سازش ہے نہیں نہیں اللہ روٹ گیا اللہ روٹ گیا اللہ کو مناؤ بس میں یہیں اسی کے گرد میں گھومنا چاہتا ہوں میرے سارے مضمون ختم ہو گئے اللہ کو مناؤ اللہ روٹ چکا ہے وہ ناراض کیوں ہوتا ہے جو اس کی نافرمانی ہوتی فَإِنِّي إِذَا عُصِيتُ غَضِبْتُ وَإِذَا غَضِبْتُ لَعِنْتُ وَإِنَّ اللَّعْنَةَ مِنِّي تَبْلُغُ السَّابِعَ مِنَ الْبُلْدِ جب لاہور والے پاکستان والے میری نافرمانی کرتے ہیں تو میں ناراض ہو جاتا ہوں جب میں ناراض ہوتا ہوں تو پھر میری پکڑ آتی ہے پھر میری پکڑ ساتھ ساتھ نسلوں تک چلتی ہے وَإِنِّي إِذَا أُطِعْتُ رَضِيتُ اور جب تم میری مانتے ہو میں راضی ہو جاتا ہوں وَإِذَا رَضِيْتُ بَارَكْتُ وَجَبْ میں راضی ہوتا ہوں تو برکتیں دیتا ہوں وَلَيْسَ لِبَرَكَتِ نِحَایَا اور میری برکت کی کوئی حد نہیں ہے جب میں راضی ہوتا ہوں تو کَانَ حَقَّنَ عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ تمہاری مدد کرنا میرے اوپر فرض ہو جاتا ہے جب میں راضی ہوتا ہوں انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین تمہیں ہی اونچا رکھتا ہوں جب میں راضی ہوتا ہوں جب میں راضی ہوتا ہوں لا يضركم كيدهم شيئا میں تمہارے خلاف کوئی سازش کامیاب ہونے نہیں دیتا کیا باطل کی سازش اللہ کی طاقت سے باہر ہے کیا ایٹم کی طاقت اللہ کی طاقت سے باہر ہے نہیں نہیں اللہ روٹ گیا ہے جب وہ راضی تھا ملک شام کی پہلی جنگ ہوئی ہے عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ 8000 کا لشکر تھا صدیقی دور میں پہلی جنگ ہوئی ہے
एक लाख रोमियों का लश्कर और ये सहाबा 8,000, और रोमियों का हमला अचानक था, सहाबा संभलने नहीं पाए और घेरे में आ गए। 1,00,000 ने 8,000 को घेरे में ले लिया। जब कोई लश्कर घेरे में आ जाता है तो उसकी हलाकत 100% हो जाती। घेरे में जब कोई लश्कर आ जाए उसके बचने की कोई शक्ल नहीं है। 8,000 को 1,00,000 ने घेरे में लिया तो उसमें एक सहाबी हैं बहुत बड़े, उनका नाम है वाथिला बिन असका रज़ियल्लाहु अन्हु। वो फरमाते हैं कैसी खौफ की घाटी आई और ऐसा हौलनाक मंदर बना कि हमें शेर व शायरी भूल गए। अरब की आदत थी जंग में बेखौफ होते थे और शेर कहते थे, सामने मौत का रक्स है और वो शेर पढ़ते थे। الموت احلى عندنا من العسل نحن بنو طبت اصحاب الجمل نحن بنو الموت اذ الموت نزل। ये अशआर हैं बनू तब्बा, अरब कबीला। वो जंग में कह रहे हैं मौत तो हमें शहद से ज्यादा महबूब है, हमें तो मौत से डराते हो। करबला के मैदान में शिमर ने कहा हम तुम सबको ज़बह कर देंगे, तो हजरत हुसैन ने मुस्करा के फरमाया अबिल मौत तो खौफुनी, मुझे मौत से डराते हो, मौत तो मेरे रब से मुलाकात का नाम है, मुझे मौत से डराते हो। तो अरब की आदत थी शेर पढ़ते थे। अनल्लदी सम्मतनी उम्मी हैदरा कलेस गाबातिन करीहिल मंदरा उफीहमी बिसाइकैल संदरा। ये हजरत अली के अशआर हैं, जब वो जंग खैबर में लड़ रहे थे तो ये अशआर पढ़ रहे थे। या हब्बज़ल जन्नत वक्त राबहा तय्यबतुन व बारिदुन शराबहा फर्रूम रूम मुकद्दना अज़ाबहा अलैया इल्ला क़ैतुहा ज़राबहा। ये हजरत जाफर बिन अबी तालिब के अशआर हैं, जो वो जंग मूता में लड़ रहे थे और शहीद हुए हैं। अक्समत या नफ्स लतन्ज़िलन कारहतन औ लतुताबिअन। ये अब्दुल्ला बिन रवाहा के अशआर हैं, जंग मूता में जब वो शहीद हो रहे थे बेखौफ होते थे, लेकिन ऐसा खौफ तारी हुआ कि हजरत वासला फरमाते हैं हमें शेर व शायरी भूल गई और तमाम 8,000 की जबान पर एक लफ्ज आया या रब्बा मुहम्मद अंसर उम्मत ए रब्बे मुहम्मद उम्मत मुहम्मद की मदद फर। जब राजी था तो दो बोल ही काफी थे। 30,00,000 आदमी बैतुल्ला का पर्दा पकड़ के रोते हैं 29 की रात को। इमाम काबा एक घंटा दुआ करा रो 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 हलकान होता है, पीछे 30,00,000 आदमी आमीन कहते हुए रो रो हलकान। आसमान के दरवाजे नहीं खुल रहे, आसमान के दरवाजे नहीं खुल रहे। अल्लाह को तो एक पुकारे तो अर्श में हलचल हो जाते, आसमान के दरवाजे खड़खड़ाने लगते। अबू मालिका रजी अल्लाह तआला अन्हु को डाकू ने पकड़ा और कत्ल करने लगा। उन्होंने कहा या अरहमर राहिम, उसने तलवार उठाई कहा या अरहमर राहिमीन, वो वार करने लगा कहा या अरहमर राहिमीन। एकदम एक घोड़ सवार सामने आया और उसने नेजा मारा और डाकू नीचे गिरा, उसके जिस्म को आग लग गई और जल के राख हो गया। तो अबू मालिका ने पूछा कौन हो? मैं चौथे आसमान का फरिश्ता हूं। जब तुमने पहली दफा कहा या रहमान रहीम तो सातों आसमान के फरिश्ते पे दरवाजे बजने लगे खड़खड़ाने, सारे दरवाजे खड़खड़ाने लगे। किसी शनासा की आवाज है, सारी रात नंगे नाच देखे नस्ल, ताजर सूद पे हूं, औलादे मां बाप की नाफरमान हूं, रातों को शराब और जिना हो, बाजारों में तिजारत के नाम पर जुआ और सूद और सट्टा हो, हुकूमत के नाम पर फिरौनियत हो और अफसर शाही के नाम पर ख्यानत और बद्दयानती हो, कहां से अल्लाह को मनाए। तो जब तुमने दूसरी दफा कहा या अरहमर राहिमीन तो अल्लाह ताला ने फरमाया कौन है मेरे बंदे की मदद को तैयार? तो मैंने कहा या अल्लाह मैं तैयार हूं।
जब तुमने तीसरी दफा कहा या अरहमर राहिमीन तो मैं तेरे सामने था। कभी हम भी तुम में भी चाह थी, कभी हम भी तुम में भी राह थी, कभी हम भी तुम भी थे आशना, तुम्हें याद हो कि ना याद हो। 100 में 90% तो नमाजी मुसलमान नमाज छोड़ गए, 100 में 5-7 आदमी नमाजी हैं, 90-95 नमाज नहीं पढ़ते। हुसैन ने सर कटाया, नमाज नहीं छोड़ी, करबला की तपती रेत पर सजदों में सर रखकर उम्मत को पैगाम दिया कि जेरे खंजर भी ये पैगाम सुनाया। तुम कहते हो लेक्चर की वजह से नमाज रह गई, दोस्ती थी दोस्ती। क्या रब मोहम्मद अंसर उम्मत मोहम्मद, शेर व शायरी भूल गई और सब इसी को दोहरा रहे, दोहरा रहे, दोहरा रहे, दोहरा रहे, और मौत नजर आ रही, उसके खून खार पंजे गर्दन तक पहुंचते नजर आ रहे हैं कि इस लश्कर में एक सहाबी हैं अब्दुल्ला बिन उमर, हजरत उमर के बेटे अब्दुल्ला। वो फरमाते हैं सूरज ढला तो मेरी ऐसे नजर आसमान की तरफ जो उठी तो मैंने देखा इन फरजत फीहा फुरजत, आसमान फट गया। दोस्ती थी दोस्ती थी, ताल्लुक बना हुआ था, आज टूट चुका है। अल्लाह ने नहीं तोड़ा, हमने तोड़ा। मेरा रब अजब कहता है यमना आदम अज़गरु का वतन सानी, मेरे बंदे तुम उससे ताल्लुक तोड़ता है, मैं नहीं तोड़ता। हालांकि दुनिया में ताल्लुक जान बहन से होता, मां बाप से ही ताल्लुक तोड़ दो तोड़ देते हैं। कल मुझे एक मां बाप का फोन आ रहा था कि हम अपने बच्चे को पुलिस में दे रहे हैं, मां बाप कह हम इसको पुलिस में दे रहे, हमारा नाफरमान है। और मेरा रब कहता है तुम रुका वतन सारी, मैं ताल्लुक नहीं तोड़ता, तू तोड़ जाता है, तू मुझे भूल जाता मैं तुम्हें याद रखता हूं। इन नसी तनी थकर तुक, तू मुझे बिल्कुल भूल जाता है और मैं तुम्हें हर दम याद रखता हूं। मेरा बंदा आजा आजा, इधर ही आएगा तो न जाना कहीं जहां में अमां मिली, जो अमां मिली तो कहां मिली, मेरे जुर्म खाना खराब को तेरे अफ़ बंदा नवास में, तो फिर दौड़ो अल्लाह की तरफ, दौड़ो अल्लाह की तरफ, औरतें दौड़ो अल्लाह की तरफ, मर्द दौड़ो अल्लाह की तरफ, डॉक्टर दौड़ो अल्लाह की तरफ, सियासतदान दौड़ो अल्लाह की तरफ, जवान दौड़ो अल्लाह की तरफ, बूढ़े दौड़ो अल्लाह की तरफ, और आगे वो ऐसे जैसे मां बाहें फैला के खड़े हो ऐसे, आजा आजा या तो है नफ्सुल मुतमईना इरजू, मेरे प्यारे बंदे मेरे प्यारी बंदे आजा, जैसे मां बाहें फैला के कहती बेटा आजा, तो अल्लाह कह रहा है आजा मैं तेरे इंतजार में हूं आजा। तो अब्दुल्लाह बिन उमर फरमाते हैं आसमान फटा और उसमें से मैंने देखा एक बहुत बड़ा लश्कर निकला, घोड़ सवार, सफेद बुर्राक घोड़े जिसको हम नुकरा कहते हैं, नुकरे घोड़े, और उन पर घोड़ सवार, और उनके हाथों में नेजे, और उनके सरों पे अमामे पगड़ियां इमामे, और उनके आगे एक घोड़ सवार था, वो नेजे को यूं लहराता हुआ आ रहा था और कह रहा था अबशिरु या उम्मत मुहम्मद फकत अताकुम अल्लाह बिन नसर, ऐ उम्मत मुहम्मद तुम्हें बशारत हो, तुम्हारा रब तुम्हारी मदद को आ गया। वो नहीं आ रहा इसलिए तोदे गिर रहे हैं, इसलिए जहाज फट रहे हैं, इसलिए धमाके हो रहे हैं, इसलिए घरों की सुकून गारत हैं कि वो रूठ चुका है। कदे ऐसे वो मेरे सामने आए और मेरी नजरों के सामने गायब हो गए, और उसके थोड़ी देर बाद 1,00,000 का लश्कर सरपट भाग रहा था, वो पीछे मुड़ के नहीं देख रहे थे, वो दहशत ऐसी तारी थी उस लश्कर की, जंग की जंग का दस्तूर था जब कोई लश्कर भागता था तो फाते लश्कर पीछा करके और कत्ल करता था, कैदी बनाता था, लेकिन ऐसा खौफ तारी था कि अमर बिन आस रजी अल्लाह ने ऐलान किया खड़े हो जाओ अपने अपनी जगह पे खड़े हो जाओ, कोई लश्कर के पीछे ना जाए। जब वो खुश था जब वो राजी था तो यूं आया करता था, ये इज्तमाई सतह पर है,
इनफरादी सतह पे बताता हूं। एक औरत है खौला बिन सालबा रज़ियल्लाहु अन्हा, उनके खामिन थे औस बिन मालिक, किसी बात पे नाराज होकर तलाक दे दी। तलाक जाहिलियत जिसको कहते थे तलाक विहार। तलाक विहार क्या था? कोई शख्स अपनी बीवी से कहता तू मेरे लिए मेरी मां की पुश्त की तरह है, अंति अलैया का वहर उम्मी। तो इस पर तीन तलाक पड़ते थे और वो औरत हमेशा के लिए हराम होती थी। वो कहीं और निकाह करके तलाक लेकर भी पहले खामे से शादी नहीं कर सकती थी। ये था जाहिलियत का दस्तूर, तलाक किस तरह पड़ती थी। तो खौला को खामिद ने कह दिया अंति अलैया का वहर उम्मी, वो तो सर पीट के बैठ गए कि ये तूने क्या कर दिया, पिछली उम्र में मुझे तूने तलाक दी और ऐसी तलाक दी कि ना मैं तेरे साथ रह सकूं ना तू। वो सीधी उठ के गई अल्लाह के नबी के पास। हज़रत आयशा के घर की बारी थी, हज़रत आयशा आपको कंघी फरमा रही थी, कंघी कर रही थी, तो आके बैठ गई, या रसूल अल्लाह मेरे खामिन ने मुझे तलाक ज़हार दी है, आपका क्या हुक्म है? चूंकि अभी अल्लाह की तरफ से कोई हुक्म नहीं आया था तो आपने जो वहां इलाकाई रवाज था उसके मुताबिक आपने फरमाया हरिम तियाली है खौला, तलाक हो गई, निकाह खत्म। क्या रसूल अल्लाह आप नजर सानी फरमाएं, आप नजर सानी फरमाएं। अकल माली व अफना शबाबी वनशक्त लहू बतनी, या रसूल अल्लाह मेरी जवानी ढल चुकी है, मैं और शादी नहीं कर सकती, मेरा शबाब खत्म हो चुका है, मेरे पास मेरा पैसा खत्म हो चुका है, वह तफर्रक अहली, माँ बाप मेरे मर चुके हैं, मैं किसके जाकर दरवाजे पर बैठूं। आप नजर सानी फरमाएं, आपने फिर फरमाया हरिम ती अलैह, तो हराम हो गई। उसने फिर कहा या रसूल अल्लाह आप नजर सानी फरमाएं, तो आप चुप हो गए कि वो सुनती नहीं मानती नहीं, तो आपने सर झुका लिया। हज़रत आयशा कंघी कर रही हैं, जब उसने देखा अल्लाह का नबी मुतवज्जे नहीं हो रहे, अच्छा आप नहीं सुनते हैं, मैं आपके रब को सुना थी, दोस्ती थी, ताल्लुकात उस्तवार थे, सफारती मरासिम ठीक थे, कहा आप नहीं सुनते हैं, मैं आपके रब को सुना थी। उसने से हाथ उठाया और आसमान की तरफ मुंह उठाया, اللهم ان لي منه سبية صغار, ए मेरे रब मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, इन ज़ममतुहुम इलैय फजा, मेरी ताकत नहीं मैं उनको रोटी खिलाऊं, इन ज़ममतुहुम इलैय फदाउ, बाप के सुपुर्द करूं तो वो भी बूढ़ा हो चुका है, संभालने के काबिल नहीं। या अल्लाह अपने नबी की जबान पर, अपने नबी की जबान पर मेरे हक में फैसला उतार, मैं कुर्बान जाऊं खौला के ताल्लुक और इश्क पर। ये नहीं कहा कि फैसला उतार, चाहे मैं, जब फैसला आएगा तो मेरे हक में भी हो सकता है, मेरे खिलाफ भी हो सकता है। अल्लाह को पाबंद कर रही है मेरे हक में फैसला देना है, मेरे खिलाफ नहीं देना। लाखों लोग एतकाफ करते हैं पूरे पाकिस्तान में, लाखों हरम में एतकाफ करते हैं, आंसुओं के दरिया बहाते हैं, एक आंसू भी ऊपर नहीं जा रहा, और उसके चंद कतरे टपके और अर्श हिल गया। या अल्लाह मेरे हक में फैसला उतार, मेरे हक में, खौला के हक में, अपने नबी के खिलाफ मेरे हक में फैसला दे। तो एकदम अल्लाह के नबी पर वही के आफार, और आप ऐसे हो जाते थे, गर्दन ढलक जाती थी और गशी तारी हो जाती थी और माथे पे पसीना आ जाता था। तो हजरत आयशा ने कहा खौला खौला चुप करो चुप करो, वही आ गई वही आ गई वही आ गई। तो खौला ने, वो तो ऊपर लौ लगाई थी, तो उसने ऐसे देखा तो आप पर वही, तो उसने और जोर से रोना शुरू कर दिया कि पता नहीं अब अल्लाह मेरे हक में फैसला कर रहा है या मेरे खिलाफ फैसला कर रहा है। जब वही खत्म हुई, आपने ऐसे पसीना पूछा और मुस्कुराया का खौला मुबारक, अल्लाह ने तेरे हक में फैसला कर दिया।
सिर्फ फतवा नहीं आया, कुरान आया, ताकि 1400 साल के बाद लाहौर की औरतों को बताया जा सके कि यूं भी औरतें थीं, और क्यामत तक के लिए खौला जिंदा हो गई कुरान के जरिए। और क्या कुरान आया, 28वां सिपारा, قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع تحاوركما ان الله سميع بصير الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن امهاتهم ان امهاتهم الا اللائي ولدنهم وانهم ليقولون منكرا من القول وزورا وان الله لعفو غفور قران ايا اور ایسا خوبصورت ہے کہ میں کیا بتاؤں قد سمع الله قد سمع الله اللہ لا مکان ولا زمان ہے، آنے اور جانے سے پاک ہے، حرکت و سکون سے پاک ہے، اپنی ذات میں بے مثل بے مثال ہے، ہم اس کو نہ تصور میں لا سکتے ہیں نہ تخیل میں لا سکتے ہیں۔ لیکن اس آیت کا منظر یوں بنتا ہے، اس آیت کا منظر یوں بنتا ہے، قد سمع الله میں یہ مطلب بیان کیا جا رہا ہے، اے میرے محبوب جب خولا نے فریاد کی تو میں خود زمین پہ اتر آیا اس کی فریاد سننے کی، میں خود آ گیا۔ اور خولا کو اللہ نے عزت دی، قول التی تجادلک فی زوجہا، بڑا لمبا سا، جیسے ہم نہیں ساتھ حضرت مولانا علامہ لگاتے ہیں نا کسی، تو یہ میرا رب لقب لگا رہا ہے اپنی بندی کے ساتھ، قول التی تجادلک فی زوجہا، ہاں ہاں وہ میری محبوب بندی جو تجھ سے جھگڑا کر رہی تھی، تجھ سے ہاں کرونا چاہتی تھی، تو انکار کر رہا تھا میرا محبوب، وتشتکی اللہ، اے میرے حبیب آپ نے تو نہ سنا، پھر اس نے مجھے سنایا، واللہ یسمع تحاورکم، میں سن رہا تھا آپ انکار کر رہے تھے وہ اقرار کروا رہی تھی، آپ انکار کر رہے تھے وہ اقرار کروا رہے تھے، میں بھی موجود تھا، ان اللہ سمیع بصیر، میں فیصلہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد یہ طلاق غلط ہے، اور اس طلاق کا کوئی حکم نافذ اس عمل نہیں ہوگا، ہاں اس بول کا کفارہ ہے، کفارہ ادا کر دیا جائے اور بیوی حلال ہو جائے گی۔ یہ وہ دور تھا جب اللہ سے تعلق تھا تو مزے تھے۔ تو میرے بھائیو بہنوں اللہ سے تعلق بنا لو، یہ کسی حکومت کے بس کے نہیں ہے کہ وہ آ کے ہمارے حالات ٹھیک کر دے گا، یہ سب مٹی کے بت ہیں، ان سے کچھ بھی نہ ہوگا، جب تک اللہ نہ چاہے گا کچھ نہیں ہو سکتا، جب اللہ چاہ لیتا ہے تو پھر سب کچھ تابع ہو جاتا ہے۔ حضرت عمر کے زمانے میں مصر فتح ہوا تو دریائے نیل خشک ہو گیا، ہر سال دریائے نیل خشک ہو جاتا تھا، تو مصر کے لوگ ایک جوان بچی کو پکڑ کر زیورات سے اس کے سجا کر اور اس کو پہنا کر اس کو جا کر دریا میں ڈبو دیتے تھے، وہ بیچاری زندہ اس میں غرق ہو کے مر جاتی تھی، تو شیطان کا کوئی اس میں تصرف تھا، پھر دریا کا پانی چڑھ جاتا تھا۔ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب مصر فتح ہوا تو وہ مصری آ گئے عمر بن عاص کے پاس کہ دریا خشک ہو چکا ہے، ہم نے بچی کو ڈبونا ہے۔ حضرت عمر نے کہا اسلام اس ظلم کی اجازت نہیں دیتا، انہیں حضرت عمر کو خط لکھا، دریائے نیل خشک ہو چکا ہے اور دریا یوں چلتا ہے کہ ایک بچی کو اس میں ڈالا جاتا ہے، وہ مرتی ہے تو دریا بھر آتا ہے۔ تو حضرت عمر نے کہا خط لکھا، دو خط لکھے، ایک عمر بن عاص کو تم نے بالکل ٹھیک کیا ہے ایسا نہیں کرنا، اور ایک خط لکھا کسے، دریائے نیل کو، دریائے نیل کو خط لکھا جا رہا ہے۔ آج بیٹا باپ کی نہیں سنتا، بیٹی ماں کی نہیں سنتا، دریائے نیل کو خط لکھا جا رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، من عبد اللہ امیر المؤمنین عمر بن الخطاب الى نیل مصر، یہ اللہ کے بندے عمر بن خطاب امیر المومنین کا خط ہے دریائے نیل کے نام، ان کنت تجری من قبلک فلا تجری، اے نیل اگر تو اپنی طاقت سے چلتا ہے تو بند ہو جا، وان کان اللہ الواحد القہار یجری، اور اگر تمہیں عمر کا اللہ چلاتا ہے تو میں اپنے اللہ سے کہتا ہوں تمہیں جاری کر دے۔ اور کہا عمر یہ میرا خط دریائے نیل میں ڈال دو، رات کو دریائے نیل میں خط ڈالا گیا، صبح 16 ہاتھ دریا چڑھ کے بہ رہا تھا، دوستی تھی، دوستی تھی۔
अल्लाह से दोस्ती लगा लो, अल्लाह से ताल्लुक बना लो, यही सारे मसाइल का हल है और अल्लाह से ताल्लुक बनने का जरिया है जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी, आपकी सीरत, आपकी सूरत, आपके अखलाक, आपका किरदार, आपका कौल, आपका फ़िल, आपकी हरकत, आपका सुकून, आपका उठना और बैठना, चलना और फिरना, घर की जिंदगी, बाजार की जिंदगी, मस्जिद की जिंदगी और जिंदगी के हर शोबे में अपने हबीब को साथ ले लो, उसको साथ ले लो तो मेरा अल्लाह राजी है। मेरे रब का ऐलान है, या मोहम्मद लव इस्तफ्तहूनी कुल बाब वजाउनी मिन कुल तरीक ला अफ्तहु अलैहिम इल्ला अन यकूनु वराअक। लाहौर की उम्मत को सुना दे, औरतों मर्दों को सुना दे, जिन्हें अल्लाह चाहिए, जिन्हें अल्लाह चाहिए, जिन्हें अल्लाह चाहिए, उन्हें तेरे पीछे चलना पड़ेगा, तेरे पीछे न चले तो मैं नहीं मिलूंगा। वो अबू लहब चाचा क्यों ना हो, मैं कहूंगा तब्बत यदा अबी लहब बतब। और वो गुलाम हबशी, कौन गुलाम हबशी, कौन बिलाल, वो तेरी मान जाए, तेरा बन जाए, आहा हा हा, मेरे रब ने क्या करके दिखाया। मस्जिद नबवी का मुअज्जिन बनाया, सैयदुना सैयद अबू लहब सैयद होके पलीत हो गया और बिलाल हबशी होके सैयद हो गया। मेरे नबी ने कहा सलमान मिन्ना अहलल बैत, सलमान फारसी के बारे में झगड़ा हो गया, मुहाजरीन कहने लगे सलमान हम में से है और मदीने वाले कहने लगे सलमान हम में से है, ये झगड़ा हो गया, खंदक की खुदाई हो रही है और मक्के और मदीने वालों में जमीन तकसीम की जा रही, यहां ये खुदाई करें, यहां ये खुदाई करें, यहां ये खुदाई करें। तो अब अंसार इधर हो गए, मुहाजरीन इधर हो गए। सलमान फारसी कौन है? ना तो अरबी है, ना मदनी है, ना मक्की है, लिहाजा कौन है भाई? तो मक्के वालों ने कहा हम में से हैं, ईरान से हिजरत करके आया है। मदीने वालों ने कहा हम में से हैं, इस्लाम से पहले आया है, लिहाजा ये मदनी है, वो कहें ये मक्की है। दोनों में झगड़ा हो गया, फैसला अदालत नबूवत में गया। तो आपने फरमाया क्या दलायल है? मक्के वाले ये, मदीने वाले ये। कहा मैं फैसला करता हूँ, सलमान मिन्ना अहलल बैत, सलमान मेरे अहल बैत में से। अहले बैत वो नहीं जो सैयद होकर पैदा हूं, अहले बैत वो हैं जो नबी के गुलाम हूं। तो बिलाल सैयद बन गया, अबू लहब पलीत बन गया, मस्जिद नबवी का मुअज्जिन बना, जोहर की नमाज 12 रबीउल अव्वल 7 जून 633 ईस्वी 11 हिजरी अल्लाह के नबी दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, और जोहर की नमाज के लिए बिलाल छत पे चढ़े, जब कहा अशहदु अन्न मुहम्मद तो रोते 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 आवाज बंद हो गई और अजान पूरी ना कर सके और धड़े मार के रोने लगे, सारे मदीने वाले रोने लगे। तो आप उतर गए और कहा मैं आज के बाद कसम खाता हूं कि आज के बाद मैं अजान ना दूंगा। और फिर अल्लाह के नबी के तदफीन के बाद अबू बकर सिद्दीक से इजाजत लेकर जिहाद में मुल्क शाम चले गए, 6 महीने लौट के नहीं आए। 6 महीने गुजरे, 1 लाख सहाबा निकले हुए थे जिहाद में, 1 लाख, किसी को ख्वाब नहीं आया, सिर्फ बिलाल को ख्वाब आया। बिलाल अल्लाह के हबीब ख्वाब में, बिलाल ये क्या बेवफाई, मेरे शहर आना ही छोड़ दिया। 6 महीने गुजरे हैं, सहाबा 1 लाख के करीब जिहाद में शाम इराक में जा चुके हैं, ख्वाब बिलाल को आता है, बिलाल ये क्या बेवफाई, मेरे शहर आना ही छोड़ दिया। रात आंख खुली, ऊंटनी पे सवार हुए, सिवाय पेशाब और नमाज के नहीं रुके, और चल सो चल, चल सो चल, चल सो चल, चल सो चल, 7वें दिन मदीने पहुंचे। और उनको ये याद ही नहीं रहा कि अल्लाह के नबी दुनिया से जा चुके हैं, वैसा इश्क सवार था और ऐसा वो ख्वाब दिलो दिमाग के हावी हुआ कि ये भूल ही गए कि अल्लाह के नबी दुनिया से जा चुके हैं। मदीने में दाखिल होते ही नारे मारे या रसूल अल्लाह मैं आ गया, या रसूल अल्लाह मैं आ गया। जब हुजरे मुबारक पर पहुंचे तो फिर याद आया, ओहो तो जुदाइयां हैं, जुदाइयां हैं। फिर बेकरार होकर अंदर हुजरे में आए और चीखने गए या रसूल अल्लाह मैं तो आ गया, आप कहाँ हैं,
मैं तो आ गया, आप कहाँ हैं? और कब्र पर गिरे और कब्र से चिमट कर रोते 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 खुशी की कैफियत जारी हो गई। नमाज का वक्त आ गया, मस्जिद सारी भर गई, सबकी तमन्ना के आज बिलाल अजान दे, और किसी को हिम्मत नहीं हो रही बिलाल से बात कर। तो सहाबा ने हसन हुसैन को इस्तेमाल किया, इमामैन हुमामैन, नबी की आंखों की ठंडक, जन्नत के सरदार हसन और हुसैन, जन्नत की औरतों की सरदार फातिमा। अली, तुझे पता है तेरा घर कहाँ है जन्नत में? का जी नहीं। का जन्नत में तेरा घर मेरे घर के सामने है। तो दोनों को सहाबा ने कहा, हजरत आज बिलाल से कहो अजान दें, और ये किसी के कहने पर नहीं देंगे। हुसैन 6 साल के, हसन 7 साल के, ये दोनों मासूम बच्चे आए और हजरत बिलाल के सामने खड़े हो गए। कहने लगे, चाचा एक दरखास्त कर। उनका, मेरे बच्चों मेरी तो जान कुर्बान है, क्या हुक्म है? दरखास्त ना को हुक्म को। कह जैसे हमारे नाना के लिए अजान, आज हमारे लिए दे। तो बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु फूट फूट के रोने लगे। कहने लगे, मैंने कसम खाई थी कि मैं अजान नहीं दूंगा, लेकिन मैं तुम्हारी खातिर तो जान भी कुर्बान है, कसम तो छोटी सी चीज है, मैं कसम का कफारा दूंगा। और ऐसे चढ़े छत पर, एक अंसारी औरत का घर था जिसकी छत पे चढ़ के अजान देते थे। कानों में उंगलियां देके जो ही कहा अल्लाह अकबर, तो सारे मदीने में कोहराम मच गया और औरतें नंगे सर नंगे पांव रोती हुई घरों से बाहर निकल गई और मस्जिद नबी में चीख चिंघाड़ा मच गया। यूं लगा जैसे दौर नबूवत लौट के वापस आ गया। ये शान है कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं। फिर दूसरा वाकया, जब बैतुल मक़दिस फतह हुआ और हजरत उमर खुद पहुंचे और पहली नमाज मस्जिद अक्सा में होने लगी है और जुमे का दिन है, जुमे के दिन लश्कर इस्लाम दाखिल हुआ। उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कायद है, जुमे की अजान होने लगी तो 36,000 का लश्कर था, तो सब ने आकर मिन्नत की बिलाल की कि अजान उन्हें माने। तो हजरत उमर ने कहा, बिलाल है, है, बिलाल ये देखो आज अजान देते। तो बिलाल वो सखरा पे सवार हुए, वो जो गुंबद सा नजर आता है उसके नीचे एक चट्टान है जहां बुराक बांधा गया था, तो उस पर सवार हुए और जो ही कहा अल्लाह अकबर, तो ये 36,000 का लश्कर रोते रोते जमीन पर गिर गया। ये अल्लाह के हबीब की इताअत की इज्जत है, अपनी जिंदगी को ढालो अल्लाह के महबूब के तरीकों में, अल्लाह के महबूब के सांचों में। फला व रब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्कमूका फीमा शजर बैनहुम। कुरान की सबसे खूबसूरत कसम, ऐ मेरे हबीब लाहौर वालों को बता दे कि मुझे तेरे रब की कसम, सुभानअल्लाह क्या कसम अल्लाह ने उठाई है, ऐ मेरे हबीब मुझे तेरे रब की कसम। ये इश्क की इंतहा है, मोहब्बत की इंतहा है कि अल्लाह ताला है खुद ही रब मोहम्मद है, लेकिन कसम यूं उठा रहा है जैसे रब मोहम्मद कोई और है, कसम उठाने वाला कोई और है। कह रहा मुझे तेरे रब की कसम। मैं इसको उर्दू में कभी भी बयान न कर पाऊंगा और दुनिया का कोई भी शख्स इसको उर्दू में, अंग्रेजी में, हिंदी में, फारसी में नहीं ढाल सकता। फलाह मुझे तेरे रब की कसम। जो अपनायत और जो शहद इन जुमलों इन लफ्जों में भरा हुआ है, मैं कहां से लेकर लाऊं तर्जुमा उसकी। मुझे तेरे रब की कसम। अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज के नौजवान बच्चे बच्चियों को बता दे कि तेरे गुलाम बनेंगे तो मैं उनका हूं, वरना मैं किसी का नहीं तेरे सिवा। तो अल्लाह को अपनाओ, अल्लाह को अपनाओ गुलामी मुस्तफा के साथ, गुलामी रसूल के साथ। गुलाम मोहम्मद बन के चलो, गुलाम रसूल बन के चलो, गुलाम नबी बन के चलो, अल्लाह के हबीब के तरीकों में ढल के चलो, सीख के चलो। ये अल्लाह तक पहुंचने का रास्ता है। डॉक्टर बनो, बादशाह बनो, इंजीनियर बनो, जो मर्जी बनो, लेकिन गुलाम मुस्तफा बन के बनो। फिर अल्लाह तुम्हारा है, फिर अल्लाह तुम्हारा है। सारी कायनात
उसने अपने हबीब के कदमों पे झुका दी, उसकी एक एक अदा को महफूज कर दिया, उसके एक एक तरीके को महफूज कर दिया। वो दुनिया उससे बड़ा मोहसिन कोई है तो दिखा दो, उससे बड़ा कोई मोहसिन है तो दिखा दो, उससे बड़ा कोई आली मकाम है। मकाम महमूद इंतजार में है, किधर है शफात कुबरा इंतजार में है, किधर है मकाम वसीला इंतजार में है, किधर है जन्नत का झंडा की चाबी उसके हाथ में है। अल्लाह का झंडा उसके हाथ में है, जन्नत की चाबी उसके हाथ में है। हौज़े कौसर मौजे मारता हुआ उसके इंतजार में है, जन्नत बन समर के उसके इंतजार में है, अल्लाह की रहमत के दर खुलने के लिए उसकी शफात के इंतजार में है, जन्नत के दरवाजे खुलने के लिए उसकी शफात के इंतजार में है, जन्नत का दरवाजा खुलने के लिए उसके कदम मुबारक के पड़ने के इंतजार में है। वो सारी कायनात में सारी उम्मत के लिए रहमत बनकर, शफकत बनकर, शफीक बनकर, हरीस बनकर, अजीज बनकर, रऊफ बनकर, रहीम बनकर आए। मोहम्मद हैं और वो आज जैसे अल्लाह ने अपने नाम रखे ऐसे अपने हबीब के नाम भी रखे। तू मोहम्मद, तू अहमद, तू माही, तू हाशिर, तू आकिब, तू फातह, तू खातिम, तू अबुल कासिम, तू ताहा, तू यासीन, तू मुश्तबा, तू मुर्तजा, तू हामीम, तू मुर्तजा, तू मुश्तबा, तू मुस्तफा, तू बातिन, तू जाहिर, तू अव्वल, तू आखिर, तू शाहिद, तू रशीद, तू मुबशर, तू नजीर, तू दाई इलल्लाह, तू सिराज मुनीर, तू मुजम्मिल, तू मुद्दफ। मुजम्मिल और मुद्दसर में जो लॉर्ड है, अल्लाह की कसम लाखों किताबें लिख दो तो एक लफ्ज का मतलब अदा नहीं हो सकता। या अय्युहल मुज़म्मिल, या अय्युहल मुद्दसर, ओए हाय क्या मोहब्बत है। कभी मुज़म्मिल, कभी मुद्दसर, कभी ताहा, कभी यासीन, कभी मुबशर, कभी नज़ीर, कभी दाई इलल्लाह, कभी सिराज मुनीर, कभी हामिद, कभी महमूद, कभी रशीद, कभी आकिब, कभी फातह, कभी अजवद, कभी अकहल, कभी अहवर, कभी अबयद, कभी अहदब, कभी कभी आलम, कभी अनवर, कभी अशरफ, कभी आज, कभी अतम, कभी अजल, कभी अशरफ, कभी अजमल, कभी अहसन। क्या क्या मैं अल्फाज लाऊं जो मेरे नबी के लिए मेरे अल्लाह ने चुन चुन के उसकी झोली में डाले। वह अहसन मिन कलम तरा कत्तु ऐनी, तेरे जैसा हसीन मेरी आंख ने नहीं देखा। हुस्ने जाहिर के लिए हुसन का लफ्ज है। वह अजमल मिन कलम तरिदिन निसाउ, तेरे जैसे जमाल वाला किसी माँ ने नहीं जाना। हसब नसब की खूबसूरती के लिए जमाल है, शक्ल की खूबसूरती के लिए हुसन है। तो मेरे हसन ने कहा, मेरे नबी के शायर ने कहा, तेरे जैसा हसीन मेरी आंख ने नहीं देखा, तेरे जैसे हसब नसब वाला किसी माँ ने नहीं जाना। तेरा नसब तो आदम तक तेरे रब ने महफूज कर दिया। तू मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मुनाफ बिन कुसई बिन किलाब बिन मुर्रा बिन काब बिन लुबई बिन गालिब बिन फहर बिन मालिक बिन नदर बिन किनाना बिन खुजैमा बिन मुद्रिका बिन इलियास बिन मुदर बिन नजार बिन मुअद बिन अदनान बिन अवद बिन हमैसा बिन सलामान बिन औस बिन बौस बिन कमवाल बिन उबई बिन आवाम बिन नाशिद बिन हिजा बिन बलदास बिन यदलाफ बिन ताबिख بن جاحم بن ناحش بن ماخي بن عيفي بن عبقر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يهزن بن يلحن بن إرعضة بن عيذي بن زيشان بن عيسر بن أقناط بن إيهام بن مقصر بن ناهث بن زاره بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناهور بن سروج بن رعوب بن فائش بن عابر بن أرفخشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشاله بن إدريس بن يرد بن ملهلئيل بن قينان بن آنوش بن شيس وبن آدم عليه الصلاة والسلام. محمد رسول الله وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء
خلقت مبرئا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا خير من دفنت في البقاء أعظمه فطاب من طيبهن القاع والأكم نفس الفداء لقبر أنت ساكنه فيه العفاف وفيه الجود والكرم أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته على الصراط إذا ما زلت القدم وصاحباك لا أنساهما أبدا مني السلام عليكم ما جرى القلم نسيم جانبي بطها قذركا سأحوالا محمد را خبرك وبرئي جان مشتاكم دراجا فدائي روزئي خير البشرك يه محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم محمدی نظر آؤ پنجابی نہ نظر آؤ سندھی نہ نظر آؤ بلوچی نہ نظر آؤ پشتو نہ نظر آؤ محمدی نظر آؤ محمدی نظر آؤ ہماری ایک پہچان ہے جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور سیرت ہے ایک عبادات ہیں جس میں نماز سب سے اعلیٰ ہے جس میں روزہ اس کے بعد ہے زکات اس کے بعد ہے حج اس کے بعد ہے کہ جن پر فرض ہے حج وہ کرو زکات فرض ہے دو روزہ فرض ہو گیا رکھو نماز فرض ہے چھوڑو نہیں دوسری چیز اخلاق ہیں جس میں ماں باپ سر فہرست ہیں کہ اپنے ماں باپ کو دعا لے کر جنت والے بن جاؤ بدبخت ہے جس نے ماں باپ کو پایا اور جنت نہ لے سکا میرے نبی کا فرمان میرے نبی کی محبت اپنی ماں سے آپ کی ماں کو فوت ہوئے 57 سال گزر چکے ہیں اور آپ 70,000 کا قافلہ لے کر ابوا کے مقام پر پہنچے ہوئے ہیں مکہ کی طرف سفر ہے آخری حج کا موقع ہے اپریل کا مہینہ ہے شدید دھوپ ہے آپ نے احرام باندھا ہوا ہے ننگے سر ہیں آپ ماں کی قبر سے اوپر سے وہاں راستہ کوئی نہیں ہے راستہ کوئی نہیں ہے آپ خود ماں کی قبر کے اوپر سے گزرے ہیں جب ماں کی قبر پر پہنچے تو آپ اونٹنی سے اتر گئے اونٹنی سے اتر گئے اور ماں کی قبر کے سرانے آپ ایسے بیٹھے گھٹنے اٹھائے دونوں ہاتھ یہاں رکھے اور سر یوں دیا جیسے چھوٹے بچے گھٹنوں میں سر دے کے ہوتے ہیں میرا نبی ماں کی قبر پہ سر دے کے جو بیٹھا ہے کئی گھنٹے ہچکیاں بندی رہیں ہچکیاں بندی رہیں روتے رہے روتے رہے 57 سال کا منظر سامنے آ گیا کہ یہاں میری ماں نے مجھے چھوڑا تھا جب میں 6 سال کا تھا میرے نبی صرف 6 سال کے تھے جب اس جنگل میں اللہ نے آپ کی ماں کو اٹھایا 2000 میں قبر پر حاضری دے چکا ہوں میری زندگی کا یادگار ترین سفر ہے حضرت آمنہ کی قبر کی زیارت بیت اللہ کے اندر میں 2 دفعہ گیا میری وہ کیفیت نہیں بنی جو ماں کی قبر پر میری کیفیت تھی مجھے لگا جیسے ساری دنیا کی ماں سوئی پڑی ہے ساری کائنات کی ماں سوئی پڑی ہے اور میں 14 صدی پیچھے دیکھنے لگا دھندلکوں میں دیکھنے لگا کہ یہاں میرا نبی 6 سال میں کیسا تڑپا ہوگا اور کیسا بلکا ہوگا اور کیسا رویا ہوگا اور ماں ماں کہہ کر کیسے لاش کو جھنجھوڑا ہوگا اور ماں ساکت اور لاجواب تھی مرنے یہ میرا نبی پہلی موت دیکھ رہا ہے موت پہلے دیکھی نہیں اور پہلی ماں ہی کی موت ماں کی موت نہ باپ ہے نہ بھائی ہے نہ بہن ہے اور ایسا جنگل ہے کہ سارے رشتے دار مکے میں بیٹھے ہوئے ہیں ایک خاتون نوکرانی ساتھ ہے ام ایمن تیسرا اور عزیز کوئی نہیں جس کے کندھے پر سر رکھ کے روتے وہ میں تو 40 سال کی عمر میں میری ماں مری میں مدینے میں حج پر تھا میں نہیں آ سکا تو میں ڈھونڈتا تھا مجھے کوئی کندھا ملے جہاں سر رکھ کے رو سکوں اتنا میں بے قرار تھا کہ کوئی مجھے میرا عزیز مل جائے جس کے میں گلے لگ جاؤں اور میں روؤں 40 سال اور میرے نبی 6 سال 6 سال اور ماں نے دیکھا بچے کو آخری نظر آپ کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو ہرے ابوا کے پہاڑ بھی رو رہے تھے چشم فلک بھی گریہ تاری تھا سورج بھی شعاعوں کی شکل میں آنسو گرا رہا تھا بوڑھا آسمان کپ کپا رہا تھا سنگلاخ پہاڑ موم بن رہے تھے جب میرے نبی کی ماں زندگی ہار رہی تھی تو آخری الفاظ تھے ہر زندہ نے بیٹا مر جانا ہے ہر جوانی نے ڈھل جانا ہے میں ایک بچہ چھوڑ کے جا رہی ہوں جو کائنات کو پاک کر دے
और ये कहकर गर्दन ढलकी और मेरे हबीब ने यूं सीने पर और चिमट के रोया है। क्या रोया है कि कायनात को भी रुलाया है। तदफीन के बाद जब इतना ऊंचा पहाड़ है जितना ये है, ये पिलर इतना ऊंचा पहाड़ था, जब नीचे उतरे हैं तो फिर आप भाग के पहाड़ पे चढ़ गए। तो उम्मेमन पीछे पहुंची तो आप मां की कब्र से लिपटे हुए, ऐसे लिपटे हुए। जब उम्मेमन करीब पहुंची तो सुना आप कह रहे थे, अम्मा तुझे तो पता था तू ही मेरा आखिरी और पहला सहारा है, तू भी मुझे छोड़ के चली, तू बता मैं किसकी गोद में सर, आए हाय किसकी गोद में सर रख के सोऊं। वाह मेरे रब, तू कितना बेनियाज है जिसके लिए कायनात बनाई, कितना उसको रुलाया। उम्मेमन ने पकड़ा, उठो बेटा चलें, कहा मां मुझे छोड़ दो, मैं कहीं नहीं जाऊंगा, मैं मां के बगैर कहीं नहीं जाऊंगा। फिर मेरे नबी ने इस ख्वाह, ये मैं सारा वाक्या तुम्हें सुनाकर हदीस सुनाना चाहता हूं ताकि तुम्हारे अंदर हदीस की अजमत पैदा हो कि इसका बैकग्राउंड कितना जबरदस्त है। मेरा नबी जो जन्नत का चाबी बरदार है, जो मकाम महमूद का मालिक है, जो शफात कुबरा का मालिक है, जो खत्म नबूवत का ताज सजाए हुए है, जिसके कदम रखे बगैर जन्नत खुल न सके, जिसकी शफात के बगैर हिसाब हो न सके, जिसकी आमद के बगैर ना आदम होता ना नूह होता, ना इब्राहिम होता ना इस्माइल होता, ना यूसुफ होता ना याकूब होता, ये वो हस्ती है। और वो कह रहे हैं काश मेरी मां जिंदा होती तो मैं उसकी ऐसी खिदमत करता कि अगर मैं ईशा की नमाज के मुसल्ले पे खड़ा होता और मैं सूरत फातिहा पढ़ रहा होता और इधर से मेरे घर से आवाज आती, बेटा मोहम्मद, तो मैं नमाज तोड़ देता और मैं यूं मुंह करता, मैं कहता अम्मा जी लब्बैक, मैं नमाज बाद में पढ़ूंगा। एक रुख इबादत का है जिसमें नमाज सबसे आगे है, एक रुख मुआशरत का है जिसमें अखलाक सबसे आगे हैं, जिसमें मां बाप खिदमत में सबसे आगे हैं। आपसे पूछा गया या रसूल अल्लाह क्यामत कब आएगी, कही तो अल्लाह को पता है, तो कोई निशानी का जब माओं को जलील किया जाएगा तो आ जाएगी, जब लाहौर के जवान बच्चे बच्चियां माओं को जलील करेंगे तो क्यामत आ जाएगी। ये नहीं कहा जब कुफर आएगा तो क्यामत आएगी, जब इस्लाम मिटेगा तो क्यामत आएगी, का जब माओं को जलील किया जाएगा तो क्यामत कायम हो जाएगी। ये मेरे नबी के अखलाक हैं, माफ करना सीखो, दरगुजर करना सीखो, गाली से बचो, झूठ से बचो, गीबत से बचो, हक तलफी से बचो, हक मारने से बचो। मेरे नबी ने ऐसे सर पे हाथ मारा का, ओ हो कितना सख्त हुक्म आया है, तो सारे सहाबा कांप गए, कोई पूछ ना सका खौफ की वजह से। अगले दिन एक सहाबी हैं मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन जहश रज़ियल्लाहु अन्हु, उनका या रसूल अल्लाह क्या हुक्म आया था कल, क्या हुक्म आया था? कहा मेरे अल्लाह का हुक्म आया था कि एक आदमी अल्लाह की राह में शहीद हो जाए, शहीद शहीद के कतरा पहला जब खून का गिरता है तो जन्नत वाजिब हो जाती, ठीक होगी बात, शहदा कब्रों में जिंदा होते हैं, ठीक हो, ऐसे उठेंगे क़यामत के दिन कि उनके जिस्म से खून निकल रहा होगा और उसमें से मुश्क की खुशबू आ रही होगी। ये शहीद मेरे नबी का फरमान है, एक आदमी अल्लाह के रास्ते में शहीद हो जाए, फिर जिंदा हो, फिर शहीद हो जाए, एक दफा नहीं दो दफा शहीद हो और किसी का माल लेके मर गया तो जन्नत की हवा भी नहीं सूंघ सकता। जब शहीद जन्नत की हवा नहीं सूंघ सकता तो ये सारा लाहौर जो लैंड माफिया बना हुआ है और ये सारे ताजर जो बददियानती को तिजारत कह रहे हैं और खोट को सूद को हेरा फेरी को तिजारत कह रहे हैं और ये सारी अफसर शाही जो रिश्वत को अपना हक कह रहे हैं, ये अल्लाह का सामना कैसे करेंगे? हम तो अल्लाह को नहीं छोड़ते, हर शख्स यही तो पैगाम है हुसैन है कि औलाद जबा करा दो अल्लाह को ना छोड़ो, अपने आप को जबा करा दो अल्लाह को ना छोड़ो।
अहले बैत के खून का एक कतरा सातों जमीन आसमान से ज्यादा कीमती है। ये ताजर कहते हैं बड़ा घर बनाना है, डिफेंस में चार कनाल का घर बनाना है। अफसर कहता है मैंने बच्चे को एचएसएन कॉलेज में पढ़ाना है तो मैं पैसे कहां से लूं, मैंने मरना ही है। और हुसैन कहता है मेरे अब्दुल्ला को जोबक नीजे पे चढ़ा दो, मैंने अल्लाह को नहीं छोड़ना है जिसको मेरे नबी ने सीने से लगाया। हजरत हुसैन बाजार में खेल गली में खेल रहे थे तो अल्लाह का नबी पीछे दौड़ पड़े, पकड़ो पकड़ो पकड़ो, सहाबा का पूरा मजमा साथ है और आप आगे उनके पीछे पकड़ो पकड़ो पकड़ो। तो हुसैन आगे आगे भाग रहे हैं और हंस रहे हैं भाग रहे हैं और अल्लाह का नबी आहिस्ता आहिस्ता पीछे, ज्यादा तेज नहीं ना। वो हुसैन यूं समझ रहे थे कि आज तो मेरा नाना मुझे पकड़ ही नहीं सकता, तो आप पीछे होले होले कर रहे थे, वो आगे भाग रहे थे, हंस रहे थे। सारे सहाबा ये मंजर देख रहे हैं, दो जहान का सरदार कैसे अपने लाडले से खेल रहा है। तो कहा ये पकड़ा गया और पकड़ के उठाया, थोड़ी चुमी होंठ चुमे माथा चुमा, कहा हुसैन मुझसे है मैं इससे, और आज उसका सर कटा पड़ा है। और इब्ने ज़ियाद हाथ में छड़ी लेकर होंठों पे छड़ी मारी, फिर मारी फिर मारी, तो हजरत अनस खड़े हो गए, कहा बदबख्त ये छड़ी इधर से हटा, मैंने इन होंठों पे नबी के होंठों को लगता देखा, इन होंठों को नबी ने चुमा हुआ है। वो ज़बह होके लाहौर वालों को पैगाम दे रहा है, आज के बदबख्त गफलत में डूबी हुई इंसानियत, बख्त डूब गया, बख्त डूब गया। जब अल्लाह नाराज हो गया तो कौन सी खुशबख्ती है, बख्त डूब गया। जब अल्लाह नाराज हो गया तो कौन सी कामयाबी है, नाकाम हो गए, सारी दुनिया धोखे का शिकार हो गया। हटा, मैंने इन होंठों पे नबी के होंठों को लगते देखा हुआ है। सारा घर ज़बह हो गया, 16 ज़बह हो गए, मासूम अब्दुल्ला के भी गले के तीर पार हो गए। तो अल्लाह को साथ ले लो, अल्लाह को साथ ले लो, अल्लाह को साथ ले लो। और अल्लाह साथ होता है, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी और तरतीब पर ये करोगे तो अल्लाह तुम्हारा साथी है, ये नहीं करेंगे तो दुनिया का कोई सियासी तबका हमें इस भट्टी से नहीं निकाल सकता, इस दलदल से नहीं निकाल सकता। हमारे हुक्मरान को हुक्मरान तो है ही नहीं, इन बिचारों के हाथ में कुछ नहीं है, हमारी तकदीर का मालिक अल्लाह है, हमारे बनने बिगड़ने का मालिक अल्लाह है। وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, तुम मेरी मान जाओ मैं जमीन आसमान की बरकतों के दरवाजे खोल दूं। मैं हुक्मरानों को इसलिए दोष नहीं देता कि हुक्मरान फौज पुलिस अफसर शाही 15-20 लाख से ज्यादा नहीं है, ज्यादा छलांग मारो ये सारा मजमा 20 लाख का होगा और आबादी 15 करोड़ है, 20 लाख इंतहाई बदतरीन हो और बाकी 15-14 करोड़ 60 लाख अगर नेक हों, रब्बे जुल जलाल की कसम यहाँ दूध और शहद की नहरें अल्लाह बहा दे। हुक्मरान नहीं, तारिक जमील बिगड़ा हुआ है, ताजर बिगड़ा हुआ है, जमींदार बिगड़ा हुआ है, औरत बिगड़ी हुई है, मर्द बिगड़ा हुआ है, जवान बागी है, बूढ़े बागी हैं, गरीब बागी हैं, मालदार बागी हैं, सारे हम इस कश्ती के डबोने में, सिर्फ ना खुदा मल्लाह का हाथ नहीं है, मुसाफरों के हाथ में भी भरमे हैं और अपनी कश्ती में छेद कर रहे हैं। 50-15 करोड़ में 2-4 करोड़ भी बुरे हों तो कुछ नहीं होता, बाकी अगर सही हों, नहीं हम सब नाफरमान हो चुके हैं। हमें अल्लाह को मनाने की जरूरत है और अल्लाह को मनाना इतना आसान है। मेरा रब कहता है मेरे बंदा मेरी बंदी चल गुनाह कर, कर ले हौसले गुनाह के, कितने कर जमीन भर दे, और कितने कर चांद तारों को भर दे, और कितने कर खला को भर दे, और कितने कर तय बतय चढ़ जा, और कितने कर आसमान की छत को अपने गुनाह लगा दे, मुझसे करोड़ों अरबों साल की उम्र ले और गुनाह के असबाब ले और करता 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 तय बतह तय बतह तय बतह तय बतह आसमान की छत को लगा दे, फिर एक दफा सिर्फ एक दफा यूं कह के
या अल्लाह माफ कर दे, तो मैं सारे ही माफ कर दू। मैं मिन्नतें नहीं करवाऊंगा, माँ मिन्नतें करवाती है, बाप मिन्नतें करवाता है, मैं नहीं करूं। तो कहेगा या अल्लाह माफ कर, मैं कहूंगा जाओ माफ कर दिया। तो मेरे अजीजो, सब जवान बैठे हो, आज तौबा करके उठो, तबलीग में वक्त लगाओ। तबलीग अल्लाह रसूल से मोहब्बत का बहुत बड़ा काम हो रहा है। बड़े सदियों के बाद एक काम मिला है जो फिरका वारियत से पाक है, जो तासुब से पाक है, जो तान व तशनी और तनकीद से पाक है। अपने रब से सुलह करो, तबलीग में वक्त लगाओ, चाहे जब तुम्हें छुट्टियां हो, 4 महीने लगाओ, 40 दिन लगाओ, हर महीने 3 दिन लगाओ। लेकिन अभी ये कई हजार नौजवान बैठे हैं, सारे मर्द औरत बच्चे बच्चियां, आज तौबा करके उठो। ये मेरा सबसे मुतालबा है कि आज तक अपनी मर्जी की गुजारी, आज के बाद अल्लाह की मर्जी की गुजारेंगे, तो नीयत करो कि आज हमने तौबा करके उठना। ठीक है, नीयत करते हो? सारे कहो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कहो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कहो या अल्लाह मेरी तौबा। अगर ये तौबा आप सब ने, बच्चे बच्चियों मर्द औरतों ने कर ली है, तो आपको मुबारक हो, आपके सब गुनाह माफ हो चुके हैं, आप सब ऐसे बैठे हो जैसे अभी माँ ने जन्म दिया हो। ये उल्टे हाथ की फाइल खत्म, गायब, जीरो, और आसमान तक रोशनियां। इस मजलिस के फरिश्ते तुम्हें देखकर खुश हो रहे हैं, तुम्हारे लिए दुआएं कर रहे हैं। ये फिजा, ये हवा तुम्हारे बोसे ले रही है, ये टेंट तक तुम्हें देख के खुश हो रहा है कि इनमें भी अल्लाह ने जान रखी है। और अल्लाह आसमानों पे तुम सब मर्द औरतों के नाम लेकर कर, फला फला की बेटी, फला फला का बेटा, उसने तौबा की, मैंने माफ किया, मैंने माफ किया, तौबा पर माफी के ऐलान हो रहे हैं। जब कभी दोबारा टूट जाए तो फिर कर लेना, अल्लाह फिर माफ कर दे। तो नियत करते हो ना सारे, सारे भाई नियत करते हो ना? हाँ, अगर किसी से लड़े हुए हो, सुलह कर लो। किसी का हक मारा है, हक दे दो। किसी पर ज्यादती की है, माफी मांग लो। किसी का दबाया हुआ है, तो सामने हाथ जोड़ दो। नमाजों में गफलत है, शुरू कर दो। माँ बाप से खटपट है, पांव में पड़ जाओ। मियां बीवी में झगड़ा है, सुलह कर लो। अजब बात है, जब मियां बीवी लड़के आपस में सुलह करें, तो उनके पिछले सारे गुनाह माफ हो जाते। अल्लाह को ये सुलह इतनी पसंद। तो सारे भाई नियत करते हो, सारी मस्तूरात भी मर्द भी नियत करते हो ना? चलो दुरूद शरीफ पढ़ो। اللهم لك الحمد كما أنت أهله فصل على محمد كما أنت أهله وافعل بنا ما أنت أهله إنك أهل التقوى وأهل المغفرة اے زمین آسمان کے اللہ ہمارے دیس کا یہ دستور ہے جب کوئی ناراض ہو جاتا ہے تو اس کو منانے کے لیے کچھ لوگ چل کے اس کے در پر آتے ہیں اس کے پاؤں پکڑتے ہیں اس کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہیں منت کرتے ہیں وہ جتنا بھی غصے میں ہو یا اللہ वो अपना गुस्सा छोड़ देता है और वो राजी हो जाता है। मेरे करीम अल्लाह, इस धूप और गर्मी में ये हजारों नौजवानों का, मर्द औरतों का, बच्चे बच्चियों का वफद लेकर हम तेरी बारगाह में आए हैं। हम तुझे मनाना चाहते हैं, हमें पता है तू हमसे रूठ चुका है। मेरे मौला, मासूम बच्चे टुकड़े टुकड़े होकर फिजाओं में बिखर रहे हैं, हमारे जहाज गिर रहे हैं, हमारे ऊपर बर्फानी तोदे गिर रहे हैं, हमारे पानी रूठ गए, हमारी हवाएं हमारी दुश्मन बन गईं, हमारी धरती की बरकतें उठ गईं कि तू हमसे नाराज हो गया। आज हम तुम्हें मनाने आए हैं, इतने बड़े वफद, तू तो बड़ा सखी और करीम है, तू तो वक्त नहीं लौटाता है। एक आदमी हाथ उठाकर तेरी मिन्नत करता है तो तेरे नबी का फरमान हम तक पहुंचा। ये तू ये कहता है कि मुझे उठे हुए हाथों को खाली भेजने से शर्म आती है, कोई सफेद बालों वाला तेरे आगे हाथ उठाता है तो तू ये कहता है मुझे सफेद बालों से हया आती है। इस मजमे में जवान भी बैठे हैं, बूढ़े भी बैठे हैं, नेक भी हैं या अल्लाह गुनहगार भी हैं, पर ये सारा वफर तेरी मिन्नत करने आया है, तुझे मनाने आया है। अब तो मान जा मेरे अल्लाह, या अल्लाह मान जा। जैसे बच्चा रोते रोते थक के कहता है कि मैं तो अब रोते रोते भी थक गया हूँ, अब तो अम्मा मेरा काम कर दे। ए मेरे रब, हम भी रोते रोते थक गए और या अल्लाह आंसू बहते बहते खुश्क हो गए। हम उस यतीम की तरह हैं जो खुद ही रोता की तरह, जिसके आंसू पूछने वाला कोई नहीं, जिसे ना माँ की गोद में से ना बाप की छाव में।
आज तेरी बहू की उम्मत यतीम हो चुकी है, इसके बच्चे जबा हो रहे हैं, इनकी बेटियों की इज्जतें नीलाम हो रही है, इनके मुल्कों के सौदे हो रहे हैं, इनकी नस्लों को भेड़ बकरी की तरह जबा किया जा रहा है। तू आ जा ना यार, तू आ जा मेरे मौला, तुझे मनाती है, तू आ जा मेरे आका, हमारी मालिक मेरे अल्लाह, तू कह दे मैं आ रहा हूँ। करीमा का सास खामोश है, फरियाद से मामूर है, हमारा रूह रूह जबान बन चुका है, हमारे दुख बोटी बोटी में दुख दर्द घर कर चुके हैं, कभी खौफनाक बीमारियों के हमले हैं, कभी खौफनाक आसमानी आफात के हमले हैं, कभी जलजले आते हैं, मासूम बच्चे छतों के नीचे कब्रें बना के सो जाते हैं, उनकी माए उनकी शक्ल भी नहीं देख पाती और वो लंटर के नीचे ही पड़े पड़े हड्डियां बन जाते हैं, कभी तेरा पानी आता है जो मासूम बच्चे बूढ़े माँ बाप को या अल्लाह बहाता हुआ जाकर गहरा अरब में फेंक देता है, कभी तेरी हवाएं चलती हैं, कभी तेरा पानी आता है, ये सब तेरी तेरी नाराजगी की निशानियां हैं। ए करीम आका, हमें गिला नहीं है, हमें शकवा नहीं है, अल्लाह तू ठीक कर रहा है, अल्लाह तू इससे भी ज्यादा करे तो तुझे हक हासिल है, हमने वो सब कुछ कर दिया है जो पहली उम्मतें करती थीं, तूने किसी को बंदर बनाया, किसी को खंजीर बनाया, किसी को जमीन में धंसाया, तू हमें भी कर दे तो तुझे हक है, लेकिन तुझे तेरे नबी के उन आंसुओं का वास्ता जिन्हें पूछने जिब्रील आया करता था, उन आहों का वास्ता जो तेरे अर्श को हिला देती थी, उन फरियादों का वास्ता जो तेरे फरिश्तों को रुला देती थी, उन दुआओं का वास्ता जो उस पहाड़ को पिघला देती थी, उन मुसीबतों का वास्ता जो पहाड़ों को रेत बना देती थी, तेरे हमारे पास कोई अमल होता हम तुझे उसका वसीला बनाते देते, हम तो खाली झोली लेकर आ गए हैं, झोली भी फटी हुई है, फटी हुई नहीं है, तार तार है, हम वो फकीर हैं जिसका कशकोल सुराखदार है और जिसकी झोली तार तार है, तो तेरी आस लेकर आए हैं, तेरी उम्मीद लेकर आए हैं, ए माफी को पसंद करने वाले अल्लाह, आज कह देना मैंने माफ कर दिया, इस मुल्क पे रहम कर दे, इस मुल्क पे रहम कर दे, इसका नसीब इतना क्यों सो गया, इसका नसीब इतना क्यों डूब गया, इसके मासूम बच्चे स्टेशनों पे तार तार हो रहे, मस्जिदों में तार तार हो रहे, मासूम बच्चा बाप की उंगली पकड़ के जुमा पढ़ने जा रहा है, वापसी पे दो बोटियां वापस आ रही है, पूरी धरती में ये नहीं हो रहा, नहीं हो रहा, ये यहाँ हो रहा, ए रब्बे मोहम्मद, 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 हमारी फरियाद सुन, ये रोना सुन, ये रोना कबूल फरमा, इन आंसुओं में से कोई पसंद आए तो कबूल कर ले, इस काबिल नहीं है कि ये कबूल हो, पर कोई तो ऐसा रोने वाला होगा जिसने तेरे अर्श को हिलाया होगा, जिसने फरिश्तों को भी रुलाया, उसी की तो पहल हम सब तेरे तेरे बारगाह में या अल्लाह तेरा करम चाहते हैं, तेरी आफात से पनाह चाहते हैं, आसमानी जमीनी जिस्मानी रूहानी मसाइब ने घेरे में लिया हुआ है, हम पर करम फरमा दे, हम पर रहम फरमा दे, इस आए हुए मजमे को कबूल फरमा, इन मर्द औरतों को कबूल फरमा, इन बच्चे बच्चियों को कबूल फरमा, इनके उस्तादों को कबूल फरमा, इस इदारे को कबूल फरमा, जितने हाथ उठाए हैं हमारी अंदर में घुटी हुई दम तोड़ती फरियादें हैं वो सारी हमारे हक में कबूल फरमा, हमारे पूरे मुल्क पर रहम कर दे, रहम कर दे, रहम कर दे, कोई लोग ऐसे दे, कोई अबू बकर जैसा दे दे मेरे मौला, कोई अबू बकर जैसा दे, तूने हमें किन के हवाले कर दिया मेरे मौला, जो अपने पेट का ईंधन भरने के लिए हमारे घर जला रहे हैं, अपने इशरत कदे तामीर करने के लिए हमारे घर बुलडोज कर रहे हैं, कोई उमर जैसा दे दे जो मस्जिद में बैठा रो रहा था, लोगों ने पूछा मेरे मोमिनीन क्यों रो रहे हो, तेरे उमर ने कहा था
दजला के किनारे कुत्ता प्यासा मरा तो उम्र पूछा जाएगा, आज तो करोड़ों बच्चे भूखे मर रहे हैं, तूने हमें किन जानवरों के हवाले कर दिया, तूने हमें किन दरिंदों के हवाले कर दिया। ए मेरे रब, हम तुझे तेरे हबीब के आंसुओं का वास्ता देते हैं, पूरी उम्मत पर करम कर दे, रहम कर दे, तमाम तबकात को हिदायत दे दे, काफिर काफिर मुशरिक यहूद नसारा तेरे बंदे हैं, सबको हिदायत दे दे, सबसे राजी हो जा। जब दुनिया से जाने का वक्त आए, या अल्लाह हमें या अल्लाह आफियत की मौत दे, हमें मुजी अमराज से बचा, हमें खौफनाक बीमारियों से मौत न दे। जो हमारे बहन भाई खौफनाक बीमारियों का शिकार हैं, उन्हें शिफाए कामिल अता फरमा दे, उन्हें शिफाए कामिल अता फरमा दे, आफियत का बुलावा मुकद्दर फरमा। तूने माँ की गोद में कलमा दिया, जब कब्र की गोद में जाएं तो ये कलमा हमारे साथ हो, जब मैदान माशर में तू आए तेरी जन्नत तेरी जहन्नम तेरा अर्श और तेरा ऐलान हो, वमताज़ुल जुमअय्यहल मुजरिमून, आज मुजरिमों को अलग कर दिया जाए, तो हमें हथकड़ी ना लगाना, हमें बेड़ियां ना पहनाना, हमें मुजरिमों में ना खड़ा करना, नेक बंदे बंदियों के पीछे जगह दे देना, हमें कौसर का पानी देना चाहे सबसे अखीर में, चाहे सबसे अखीर में, हमें धूप में ना खड़ा कर देना, हमें नंगा ना खड़ा कर देना, हमें आग में ना डाल देना, हमसे ये मई की गर्मी नहीं बर्दाश्त हो रही, हमारे ऊपर साहिबान है जहन्नम की आग या अल्लाह, जिसे देखकर फरिश्ते भी रोते हैं। या अल्लाह, अपने हबीब के आंसुओं के तुफैल हमें जहन्नम से बचा, हमें पुल पार करवा। या अल्लाह, दावा बड़ा है पर तेरे आगे छोटा ही है, हम गंदे हैं पर तू बड़ा अच्छा है। या अल्लाह, जब तू जन्नत में जगह दे तो अपने हबीब के दाएं बाएं जगह दे देना, अपने हबीब के दाएं बाएं जगह दे देना। जब तू अपना दीदार कराए तो हमारा भी हाल पूछना जैसे तू नेक बंदों का हाल पूछेगा। इस सब मजमे को कबूल फरमा ले। वसल्लल्लाहु तआला अला नबी अल करीम, आमीन बिरहमतिका या अरहम।